यार मैं ना ये पुराना खटारा बेचकर एक नई मस्त वाली कार लेने वाली हूँ। ऑसम यार, सुन मैं तुझे ना फ्लैट 50% की सेविंग्स करवा सकती हूँ। अबे क्या हो गया, पागल हो गई है क्या? अरे कुछ नहीं यार, अपने आप को जगा रही हूँ सपने से। हे भगवान तेरा ये घटिया ड्रामा। एनीवे सुन, तूने अपनी पुरानी गाड़ी की इंश्योरेंस पे एनसीबी को रिटेन कर लिया था ना? अबे यार अब ये एनसीबी क्या होता है और इससे मुझे क्या फायदा होगा? अरे घोचू, एनसीबी होता है नो क्लेम बोनस। देख तू इतने सालों से अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस भर रही थी, पर क्या तूने कभी आज तक इंश्योरेंस क्लेम किया? ओ हेलो, तुझे पता नहीं मैं कितनी एक्सपर्ट ड्राइवर हूँ। आज तक मैंने इंश्योरेंस का ना आज तक क्लेम नहीं किया है। ऑसम यार, तो क्योंकि तूने गाड़ी पे इंश्योरेंस क्लेम नहीं की है, कंपनी तुझे हर साल एनसीबी देती है, जो कि तेरे केस में नियरली 50% की है। और इस एनसीबी को रिटेन करके तू नई गाड़ी की इंश्योरेंस प्रीमियम पे 50% बचा सकती है। तो हुई ना 50% की फ्लैट सेविंग्स। अबे ये कौन सा सपना है यार? ओहो, सपना नहीं है, मेरी इंस्टा सीए का बताया